જય હિન્દ ગુજરાતી સ્ટડી એજ્યુકેશન ચેનલમાં તમારા દરેકે દરેક મિત્રોનું હાર્દિક સ્વાગત છે તો આજે આપણે વિડીયોમાં જોઈએ ધોરણ અગિયાર શું છે ધોરણ અગિયાર વિષય હિન્દી છે વાર્ષિક પરીક્ષા બે હજાર ચોવીસ છે અને મિત્રો જે તમારે વાર્ષિક પરીક્ષામાં મિત્રો પદ્ય વિભાગ અને ગદ્ય વિભાગની મિત્રો જે એમસીક્યુ મિત્રો એટલે કે નીચેના જે મિત્રો વિકલ્પો આપ્યા છે એમાં વિકલ્પોમાંથી સાચો વિકલ્પ પસંદ કરીને જવાબ આપો એવા મિત્રો પ્રશ્ન પૂછાશે એટલે કે જે

मत मारने दौड़ते क्या है कबीर के मतानुसार मत सच कहने पर जगत के लोग मारने दौड़ते हैं जवाब आपसे ऑप्शन सी जवाब बन छ जो ये प्रश्न आप लेकर चर्चा करिए कि इनमें से किन लोगों का ज्ञान व्यर्थ है तो जो आत्मज्ञान को छोड़ पत्थर की पूजा करते हैं वो क्या है उनका ज्ञान व्यर्थ जवाब आपसे ऑप्शन ए जवाब बन प्रश्न जो आप आगे कि तुर्कों की पहचान क्या है तुर्कों की पहचान क्या है तो दोस्तों पहचान है मेहर ऑप्शन जवाब सी मेहर लेखक कहाँ बैठा है लेखक कहां बैठा है तो पायताने में कहां पर जवाब बी पायताने ऑप्शन बी से पायताने में प्रश्न चर्चा करिए सेल्फ के ऊपर रखा पत्थर का टुकड़ा कैसा है तो वह है उबर खाबड़ कैसा है उबर खाबड़े प्रश्न आएगा चिकने जो सूचे प्रश्न चिकने पत्थर के टुकड़े चिकने पत्थर के टुकड़े पर क्या लिखा है तो दोस्तों वो लिखा है प्रेम ही भगवान है ऐसा लिखा है क्या लिखा है प्रेम ही भगवान ऐसा लिखा है ऑप्शन ए जवाब बंच है जो ये प्रश्न अपने आगे बापू की कुटिया में कितने भाग हैं तो दोस्तों बापू की कुटिया में तीन भाग कितना भाग है तीन भाग जवाब आपसे ऑप्शन बी तीन भाग है अपने बिस्तरे पर बैठे बापू अपने खाजिका को घुमा रहे हैं दोस्तों किसके घुमा रहे हैं तो यरवदा चक्र को किसको यरवदा चक्र को घुमा जवाब से ऑप्शन बी यरवदा चक्र को घुमा रहे हैं बापू को समझने के बापू को समझने के लिए इस छोटे से सेल्फ को ही होगा तो उसको दोस्तों क्या होगा तो उसको भली बात ही देखना होगा ऑप्शन जवाब से ऑप्शन जवाब उसको भली बात ही देखना होगा इन्हीं चट्टाइयों पर देश विदेश के बड़े बड़े व्यक्ति बैठते और निकलते पा पान करते

ऑप्शन जवाब साइकिल ऑप्शन है जवाब दुब किसका प्रतीक है तो दुब विनम्रता किसका विनम्रता विनम्रता का प्रतीक है जवाब ऑप्शन सी विनम्रता। सारे विवाद का केंद्र स्थान कौन कौन सी बात है तो सच और झूठ दोनों ऑप्शन जवाब सी सच और झूठ दोनों <coughs> जो प्रश्न पड़ेगा पुरानी चीजों के पक्ष में कविता पुरानों पुरानी चीजों के पक्ष में कविता कवि का रुझान किन चीजों की ओर है तो पुराना पंच जवाब से ऑप्शन सी पुराना पर सी जवाब हृदय की चोट कौन सा हृदय की चोट किसके ठीक होती है किससे ठीक होती है न? तो हृदय की चोट किससे विस्मृति से विस्मृति ठीक होती।, होती है किससे होती है हृदय की जिसको चोट लगी है उसको विस्मृति यानी कि उसको भूल जाना कि भूल जाना तो उसके जवाब अच्छा ऑप्शन सी विस्मृति से ठीक होती है ऑप्शन सी जवाब चंद्रशेखर लेखक को क्या कहकर बुलाते थे तो भैया कहकर ऑप्शन जवाब से भैया ऑप्शन जवाब लेखक ने चंद्रशेखर आजाद के मन पर लेखक ने चंद्रशेखर आजाद के मन को किसके समान बताया है तो मक्खन की सदृश कोमल की तरह किसके मक्खन की सदृश की कोमल की तरह ऑप्शन जवाब से प्रश्न आप आगे चर्चा करिए चंद्रशेखर आजाद के लिए दया का दूसरा नाम क्या था तो चंद्रशेखर आजाद के लिए दया का दूसरा नाम था कायरता ऑप्शन बी जवाब कायरता क्या है ऑप्शन बी जवाब कायरता क्रांतिकारी लोग कैसे थे क्रांतिकारी लोग कैसे होते थे तो वचन के कृपण व मंतव्य के बड़े गोप्य ऑप्शन ए जवाब बंश है ऑप्शन ए जवाब वचन के कृपण व मंतव्य के बड़े गोप्य अब्राम लिंकन ने यह पत्र किसको लिखा था तो अब्राम लिंकन ने यह पत्र पुत्र के शिक्षक को किसको लिखा था पुत्र को शिक्षक को लिखा था पुत्र के शिक्षक को जवाब ऑप्शन सी जवाब किसको झुकाना सबसे आसान होता है तो गुंडा को झुकाना सबसे आसान होता है आसान होता है जवाब ऑप्शन बी गुंडा जीत की खुशी किसके साथ मनाई जाती है तो दोस्तों जीत की खुशी स्वयं के साथ मनाई जाती किसके साथ स्वयं के साथ ऑप्शन सी जवाब वंश है सत्य और न्याय के लिए सत्य और न्याय के लिए क्या करना चाहिए सत्य और न्याय के लिए संघर्ष करना चाहिए क्या करना चाहिए संघर्ष करना चाहिए ऑप्शन डी जवाब आपसे संघर्ष करना चाहिए लेखक को अचानक रुकना पड़ा क्योंकि सड़क आदमी औरतों की भीड़ थी सड़क पर आदमी औरतों की भीड़ थी इसलिए ऑप्शन सी जवाब वंश है जाट लोग पूरी ताकत से नारे लगाते थे क्योंकि तो इनसे उन्हें खुशी मिलती थी ऑप्शन ए जवाब बन सबसे ऑप्शन ए जवाब बन एक आदमी ने माता का मतलब धरती बताया क्योंकि वह किसान था ऑप्शन सी जवाब बन वह किसान था इसलिए भोले भाले चेहरों पर प्रकाश की रेखा दिखाई दी क्योंकि यह ज्ञान उनके लिए विचित्र था ऑप्शन डी जवाब यह ज्ञान उनके लिए विचित्र था ऑप्शन डी जवाब बन सर शिव जी के धनुष्य को किसने तोड़ा था तो श्री राम जी ने ऑप्शन बी जवाब से श्री राम जी तोड़ा ऑप्शन बी जवाब बंश है श्री राम जी ने ऑप्शन बी जवाब आप बिना कारण ही क्रोध क्यों कर रहे हैं यह वाक्य कौन बोलता है तो लक्ष्मण ऑप्शन सी जवाब बंश है लक्ष्मण ऑप्शन सी जवाब लक्ष्मण मेरा फरसा बड़ा भयानक है गर्भ बच्चों का भी नाश करने वाला है यह वाक्य कौन बोलता है परशुराम ऑप्शन बी जवाब से परशुराम ऑप्शन बी जवाब परशुराम परशुराम लक्ष्मण को कैसा बालक कहते हैं तो कुबुद्धि और कुटेल ऑप्शन बी जवाब कुबुद्धि और कुटेल ऑप्शन बी जवाब अवश्य गांव में कुल कितनी पंचायत थी तो आठ पंचायत गांव में टोटल आठ पंचायत थी जवाब ऑप्शन सी आठ पंचलाइट कितने रुपये में खरीदा गया तो पंचलाइट पांच कोडी में खरीदा गया कितने में पांच कोडी में खरीदा गया ऑप्शन जवाब से पांच कोडी पंचलाइट जलाने के लिए मुंदरी क्या लाती है तो पंचलाइट जलाने के लिए मुंदरी गरी का तेल लाती है क्या लाती है गरी का तेल लाती है क्या लाती है गरी का तेल लाती है ऑप्शन बी जवाब से गरी का तेल गोधन पर कितने रुपये जुर्माना लगाया गया था तो गोदान पर दस रुपया का जुर्माना कितना रुपया दस रुपया का जुर्माना लगाया है ऑप्शन ए जवाब है 10 रुपया चंपा अपने बालम को कहां रखना चाहती है तो अपने संग साथ में ऑप्शन बी जवाब अपने संग साथ में ऑप्शन बी जवाब बंस है चंपा लेखक की कौन सी चीज छिपा देती है तो कलम ऑप्शन बी जवाब कलम ऑप्शन बी जवाब सब जन पढ़ना लिखना सीखे ऐसी इच्छा किसकी है गांधी जी की ऑप्शन बी जवाब गांधी जी का ऑप्शन बी जवाब गांव के विवाहित युवक कलकत्ता क्यों जाते हैं तो कमाने के लिए ऑप्शन जवाब से कमाने के लिए ऑप्शन जवाब कवि चंपा को क्या करने के लिए प्रेरित करता है पटने के लिए ऑप्शन बी जवाब से पटने के लिए ऑप्शन बी जवाब हमारे देश में पहाड़ काटकर मंदिर बनाने की परिपाटी कितनी पुरानी है सवा दो हजार वर्ष ऑप्शन बी जवाब सवाल वर्ष ऑप्शन बी जवाब अजंता की गुफा है, किस पर्वतमाला में स्थित है तो सहाद्री ऑप्शन ए जवाब जवाब। से पर्वतमाला ऑप्शन अजंता की गुफा के समीप कौन सी नदी है तो बहादुर नदी कौन सी है बहादुर नदी ऑप्शन बी जवाब बहादुर नदी ऑप्शन बी जवाब अजंता की गुफा में किसके जीवन की घटनाओं के चित्र है तो बुद्ध के ऑप्शन डी जवाब ऑप्शन डी जवाब बुद्ध अजंता की अजंता की गुफाओं के चित्र किस काल के हैं तो है गुप्त काल के ऑप्शन सी जवाब काल बिना पानी के सब कैसे होता है तो सुना ऑप्शन बी जवाब सुना वसंत ऋतु का नाता किसके साथ है तो पीक के साथ ऑप्शन सी जवाब पीक रहीम जीवा की तुलना किससे करते हैं तो रहीम जीवा की तुलना पागल से किससे करता है पागल से करता डी जवाब से पागल रहीम के अनुसार पशु से नीचा कौन है तो रहीम के अनुसार पशु नीचा है जो कुछ नहीं देता है जो कुछ नहीं देता है वह ऑप्शन डी जवाब से जो कुछ नहीं देता है अपमान और तिरस्कार होने पर मन से भर जाता है तो मन से क्या भर जाता है तो वितुष्णा क्या वितुष्णा ऑप्शन से वितुषणा दिलीप चुपचाप खाजेगा की तरह अपने दुख को सहेगा तो दिलीप चुपचाप शहीद की तरह किसकी तरह शहीद के तरह चुपचाप अपने दुख को सहेगा ऑप्शन से शहीद वृक्षों के भीगे वृक्षों के भीगे पत्ते बिजली के प्रकाश में खाए क्या रहे थे तो चमचमा रहे थे क्या रहे थे चमचमा रहे थे ऑप्शन है जवाब से चमचमा ऑप्शन है जवाब स्त्री मैलिसी खाई जगह में शरीर लपेटे बैठी थी तो स्त्री मैलिसी धोती में किसमें धोती में शरीर लपेटे बैठी थी ऑप्शन बी जवाब से धोती ऑप्शन बी जवाब दिलीप ने खा जगह फाड़कर फेंक दिया तो दिलीप ने क्या पत्र फाड़कर फेंक दिया ऑप्शन ऑप्शन जवाब जवाब से पत्र पत्र कवि किसमें पढ़ने की बात करता है तो कवि पीड़ाओं में किसमें पीड़ाओं में पढ़ने की बात करता है ऑप्शन डी जवाब से पीड़ाओं में सब कुछ नौछावर करके कुछ न मांगना कैसा गुण है तो सब कुछ नौछावर करके पावस क्या पावस न मांगना एक ऐसा गुण ऑप्शन डी जवाब से पावस ऑप्शन डी जवाब हमें दूसरों के लिए क्या अर्पण करना होगा तो हमें दूसरों के लिए मन क्या अर्पण करना है ऑप्शन डी जवाब से जवाब कवि ने मनोरथों को कैसा मानने के लिए कहा है तो कवि ने मनोरथो को समान मानने को क्या कहा है समान मानने को कहा है जवाब से ऑप्शन ए समान बच्चे में संस्कार क्या हो रहे हैं तो चौपट हो रहे हैं बच्चे में संस्कार चौपट हो रहे हैं ऑप्शन बी जवाब से चौपट ऑप्शन बी जवाब मुन्नी

खाजग्ञा लोगों के साथ खेलने की राय देती है तो औरत अपने बच्चे को अपने लोगों के किसके साथ अपने लोगों के साथ खेलने की राय देती है ऑप्शन जवाब से बी अपने पौधा खाजिक्ञा की तरह हंसता है तो पौधा बच्चों की तरह किसके तरह बच्चों की तरह हंसता है ऑप्शन जवाब से सी बच्चों की तरह बाज लोग झुंड बनाकर किसके पास बैठते हैं तो बाज लोग अलाव के बाज लोग झुंड बनाकर अलाव के पास बैठते हैं किसके पास अलाव के पास ऑप्शन बी जवाब के अलाव बाज लोग किसके आशीष देते हैं तो बाज लोग आग को आशीष देते हैं किसको आशीष देते हैं आग को आशीष देते हैं ऑप्शन जवाब आगे सी बाज लोग फावड़ा कैसे चलाते हैं तो बाज लोग झुंड में फावड़ा चलाते हैं ऑप्शन बी जवाब आएगा फावड़ा बाज लोग कैसे फावड़ा चलाते हैं तो झुंड में फावड़ा ऑप्शन बी जवाब आएगा झुंड में बाज लोग उबड़ पैरों तक धरती की गहराइयों से क्या उमड़ आते हैं तो पानी की सोते जवाब आएगा ऑप्शन ए पानी की सोते ऑप्शन है जवाब कल्पना शक्ति की संस्कार का परिणाम है प्राचीन संस्कार किसका प्राचीन संस्कार का परिणाम है ऑप्शन डी जवाब आएगा प्राचीन संस्कार ऑप्शन डी जवाब मतिराम और भूषण कैसे कविता लिखते थे मतिराम और भूषण वीरस से परिपूर्ण कैसे वीरस से परिपूर्ण कविता लिखते थे ऑप्शन सी जाएगा वीरस कपिल ने कपी ने कितने तत्वों की चर्चा की है तो कपी ने पच्चीस तत्व की, ततो की चर्चा की जवाब ऑप्शन बी ऑप्शन बी जवाब लेखक कल्पना को लेकर कैसे रहने के लिए कहते हैं तो लेखक कल्पना को लेकर चौकस कितने चौकस रहने के लिए कहते हैं जवाब ऑप्शन ए चौकस लेखक ने कल्पना जन्य को कैसा बताया तो लेखक ने कल्पना जन्य को

के साथ होड करना कुछ अनुचित तो नहीं है तो कल्पना शक्ति के द्वारा ब्रह्मा के साथ किसके साथ ब्रह्मा के साथ होड करना कुछ अनुचित तो नहीं है जाएगा ऑप्शन बी ब्रह्मा कवि कैसे रास्ते पर भी चलने रहने की बात करता है तो कवि कांटे वाले रास्ते कैसे रास्ते कांटे वाले रास्ते पर भी चढ़ने रहने की बात करता है ऑप्शन बी जाएगा कांटे वाले रास्ते ऑप्शन बी जवाब जीत हो या हार लेकिन कवि क्या करने को हमेशा तत्पर है तो जीत हो या हार लेकिन कभी संघर्ष करना कैसे संघर्ष करने को हमें सत्तर ऑप्शन नहीं जाएगा संघर्ष ऑप्शन जवाब कवि ने दुनिया को रोशनी देने के लिए क्या जला दिया तो कवि ने दुनिया को रोशनी देने के लिए घर जला दिया क्या ऑप्शन जाएगा घर ऑप्शन जवाब कवि किससे दो हाथ करने की सोचता है तो कवि मौत से किससे मौत से दो हाथ करने की सोचता है ऑप्शन सी मौत से लेखक ने किन व्यवसाय को उत्तम व्यवसाय कहा है तो लेखक ने खेती को किसको खेती को ऑप्शन जाएगा खेती खेती को उत्तम व्यवसाय कहा है इनमें से गोबर का स्थान का है तो इनमें से गोबर का स्थान पंचगव्य में ऑप्शन ऑप्शन बी बी जवाब पंच जवाब पंचगव्य पंचगव्य इसमें है लेखक किसका शौकीन है लेखक किसका शौकीन है तो लेखक सिनेमा देखने का शौकीन है किसका शौकीन है सिनेमा देखने का ऑप्शन सी जवाब सिनेमा देखने का लेखक ने बाजरा को क्या समझा था ऑप्शन ही जाएगा आदमी लेखक ने बाजरा को आदमी समझा ऑप्शन ही जाएगा आदमी ही ऑप्शन ही जवाब लेखक शहर जाकर क्या करना चाहते थे तो लेखक शहर जाकर रिसर्च क्या करना चाहते हैं रिसर्च ऑप्शन ही जाएगा रिसर्च करना चाहते ऑप्शन ही जवाब बेटा यह खेती का बेटा यह खेती का पैसा तुमसे नहीं चलेगा बेटा यह खेती का पेशा तुमसे नहीं चलेगा यह तो हम जैसे खाजे क्या के हैं तो बेटा यह खेती का पैसा तुमसे नहीं चलेगा यह तो हम खाजे क्या यह तो हम जैसे कहा जाएगा यानी कि जाहिलों के लिए किसके लिए जाहिलों के ऑप्शन आ जाएगा जाहिलों के लिए ऑप्शन है जवाब अध्ययन करते करते अध्ययन करते करते हमें इस नतीजे पर पहुंचा है कि आदर्श खेती खा खेती गांव में खा जगह में होती कहाँ तो गांव में नहीं हो सकती अध्ययन करते करते हम इस नतीजे पर पहुंचे था कि आदर्श खेती गांव में नहीं हो सकती ऑप्शन भी जवाब आएगा मेरे मुंह से पवित्रता की बात सुनते ही चाचा खाल गया तो दंग रह गए ऑप्शन बी जवाब क्या आएगा ऑप्शन बी जवाब दंग रह गए ऑप्शन बी जवाब दंग रह गए ऑप्शन बी जवाब दूसरे दिन क्या है दूसरे दिन दूसरे दिन दूसरे दिन से ही मुझे इस बात की चिंता हुई कि ऐसी चुक मुझे मुझसे कही दोबारा ना हो जाए ऑप्शन सी जवाब आएगा दोबारा ना हो जाएगा ऑप्शन सी जवाब कभी किस व्यवस्था की निर्द कवि किस व्यवस्था की निर्दयताओं को खत्म करना चाहते हैं तो ज्ञाति व्यवस्था ऑप्शन बी जाएगा ज्ञाती व्यवस्था ऑप्शन जवाब कवि तरह तरह के धंधे को कैसा बनाना चाहते हैं तो उत्कृष्ट ऑप्शन उत्कृष्ट ऑप्शन है जवाब कवि के विचार से कवि के विचार से ब्रह्म, ब्रह्मांड को कौन चलाता है तो एक ईश्वर ऑप्शन एक ईश्वर एक ईश्वर ऑप्शन है जवाब हर इंसान को क्या मिलने से हर इंसान को क्या मिलने से दुनिया मुक्त हो जाएगी तो समानता ऑप्शन सी जवाब आएगा समानता ऑप्शन सी जवाब कौन से त्यौहार के कौन से त्यौहार के दिन कथा नायक भारत पाकिस्तान सीमा रेखा देखने के लिए गए थे तो ईद के दिन ऑप्शन सी जवाब आएगा ईद के दिन देखो अगर अगर जो ये, नायक नायिका किसके साथ भारत और पाकिस्तान के बीच की सीमा रेखा देखने गया था तो पत्नी के साथ ऑप्शन बी जाएगा पत्नी के साथ ऑप्शन बी जवाब पाकिस्तान की ओर से भारत की सीमा में किसका दल घुस गया है तो पाकिस्तान की ओर से भारत की सीमा में बकरियों का दल किसका दल तो बकरियों का दल घुस आया था ऑप्शन बी जवाब बकरियों का दल ऑप्शन बी जवाब पठन सैनिक देखने में कैसे था तो पठन सैनिक देखने में रसीले कैसे रसीले थे ऑप्शन बी भी जवाब आएगा ऑप्शन बी जवाब તો મિત્રો અહીંયા આપણે ટોટલ સત્તાણું પ્રશ્નો મિત્રો જોયા છે એટલે કે ટોટલ સત્તાણું એમસીક્યુ જોયા છે તો આમાંથી મિત્રો જે પ્રશ્નો છે એ ગદે વિભાગને પદે વિભાગનો મિત્રો જે એમસીક્યુ પૂછા છે આમાંથી આવશે આના બહાર કોઈ પ્રશ્ન નહીં આવે તો જો તમને મારો વિડીયો ગમે હોય પસંદ આવ્યો હોય યુઝફુલ લાગ્યો હોય તો એ લાઇક કરો કોમેન્ટ કરો તમારા દરેકે દરેક મિત્રોની એમને શેર કરો અને છેલ્લે તમે ચેનલમાં નવા હોય સબસ્ક્રાઈબ ન કરી હોય તો ગુજરાતી સ્ટર એજ્યુકેશન ચેનલ સબસ્ક્રાઈબ કરવા માટે વિનંતી છે મારા વિડીયોને પહેલાંથી છેલ્લા સુધી જોવા માટે તમારા દરેક દરેક મિત્રો દિલથી ખૂબ આભાર માનું છું અને છેલ્લે ફરી મળી શક નવા સાથે નવા ટોપિક સાથે ત્યાં સુધી બની રહું જય હિન્દ જય ભારત અને મિત્રો બધે બધા જે મિત્રો પ્રશ્નો છે આપણે એક જ વિડીયોમાં જોયા છે તો બેસ્ટ ઓફ લક